बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज बहुत ही अच्छी वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ जिसमें आपको एक ऐसे पाकिस्तानी नौजवान के टैलेंट के बारे में बताऊँगा जो मैट्रिक फेल है और सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करता है, लेकिन टैलेंट इतना है कि वो खुद का ही जहाज़ तैयार कर लिया। जी हाँ, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि वो नौजवान कौन है, कहाँ रहता है, उस जहाज़ पे कितना खर्चा आया, पैसा कहाँ से आया और जब ये जहाज़ बन गया तो उसके बाद उसके साथ क्या हुआ। पूरी वीडियो देखें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और दूसरे दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आप तक हमारी अच्छी वीडियोस बर वक्त पहुँच सके। जी हाँ दोस्तों, तो मैं आपको उस नौजवान के बारे में बता रहा था। उस नौजवान का नाम फैज़ मद है और जो पाकपतन का रिहायशी है। वो शख्स दिन के टाइम पाकपतान पे काम करता है और रात को सिक्योरिटी गार्ड। उस आदमी को बचपन से ही एयरफोर्स का शौक है। उसने वालिद के इलाज के लिए ज़मीन बेची, लेकिन वो इस दुनिया से रहलत फरमा गए और जिंदा न बच सके। तो नौजवान ज़मीन के पैसों से ही जहाज़ के लिए सामान खरीदा। सामान लाहौर और फैसलाबाद से खरीदा गया। उस जहाज़ पे कुल लागत 80 से 90 हज़ार आई। जहाज़ के लिए इंजन उसने पहले वन गार्ड वन लिया जो कि रोड कटर के तौर पे इस्तेमाल होता है। उसने पहले एक सिलेंडर वाला इंजन इस्तेमाल किया, लेकिन उसमें नाकाम रहा। उसके बाद उसने दूसरा डबल सिलेंडर वाला इंजन इस्तेमाल किया। जब उसने दूसरी तरफ ये इंजन इस्तेमाल करके टेस्ट करने लगा तो गांव के लोगों में से किसी ने शिकायत कर दी और पुलिस ने उसको अपनी हिरासत में ले लिया। थाने रंगशाह में उसको बंद कर दिया गया। फिर अदालत में उसका मुकदमा दर्ज हुआ, उसकी पेशी हुई और उस जज ने उसे 3000 जुर्माने के साथ बरी कर दिया। जी हाँ दोस्तों, उस शख्स ने जो जहाज बनाया उसकी लंबाई तकरीबन 14 से 15 फुट है, परों की लंबाई 22 फुट है और उसका एक पर तकरीबन 11 फुट का है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। यकीनन आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलें।